साहब आपने तो मुझे ही सरप्राइज दे दी यार। यार ये तो बहुत जबरदस्त कंडीशन में है यार। भाईजान अस्सलाम वालेकुम यार, कैसे हैं? बड़ा वालेकुम सलाम यार, कैसी लगी गाड़ी यार? यार पठान भाई ये तो बहुत जबरदस्त गाड़ी करके रखी है आपने। एक सेकंड, ओए होए भाई ये यार यूज्ड है यार, मतलब कि ये सेकंड हैंड गाड़ी है। अगर ये न्यू होती तो और क्या इतना चमक रही है भाई यार, माशाल्लाह से ज़बरदस्त यार। भाईजान पठान भाई ये तो ज़बरदस्त गाड़ी है, वाह भाई।